हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। जिसमें आपको दिखा रहे हैं क्लासिक 350 जो अपने पास है ये कंप्लेंट के लिए, जिसमें आ रही है पीछे से एक आवाज़। और फटाफट इसका हमने चेक कर लिया, आवाज़ बंद नहीं हुई। उसके बाद सिलेंडर खोल के दिखा दी। चल पीछे कर, निकाल उधर, निकाल निकालना। अच्छा हिला, अब ऐसे नहीं हिला के निकाल के हैं जो एक बाइक में दो दो रजिस्टर। तो ये चीज़ की आवाज़ थी। गाली बाजी कहीं से कोई आवाज़ नहीं है। तो फाइनल हो गई है दोस्तों। और ऐसी वीडियो के लिए सब्सक्राइब और कमेंट लाइक ज़रूर करें। और ऐसी कोई कंप्लेंट आए तो सबसे पहले झूले का रजिस्टर ज़रूर चेक करें, क्योंकि गलती सबसे हो सकती है। हमारे ऐसे वहाँ पे भी इंसान काम कर रहे हैं तो हो जाता है। थैंक यू।